ভারতের পার্লামেন্টে হঠাৎ হইচই তৃণমূল সাংসদ শতাব্দী রায় সরাসরি প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদীকে আক্রমণ করে বললেন দেশের আসল সমস্যা গোপন রাখা হচ্ছে আর আবেগ দিয়ে সাধারণ মানুষকে বিভ্রান্ত করা হচ্ছে তার অভিযোগ মোদী সরকার উন্নয়নের চেয়ে প্রতীকী প্রচারণায় বেশি জোর দিচ্ছে বক্তব্য শুরুর পরেই শাসক দলে সংসদ সদস্যরা তীব্র প্রতিবাদে ফেটে পড়েন বিরোধী শিবিরে করতালি আর শাসক দলে ক্ষোভ এই দুই সুরে গুর্যে ওঠে পুরো সংসদ রাজনীতির মাঠে এখন প্রশ্ন এটা কি তৃণমূলের নতুন কৌশল নাকি শতাব্দীর ব্যক্তিগত অবস্থান শুনুন এক সময় টলিউড কাঁপানো নায়িকা তৃণমূলের সংসদ সদস্য শতাব্দী রায়ের সেই বক্তব্য नाम बदल रहे स्टेडियम बदल रहे पार्लियामेंट बदल रहे लेकिन इसके साथ आप भी याद रखें ऐसा कोई आएगा जो आपको भी मिटा देंगे बीजेपी वाले चीख चीख के बोल रहे हैं मोदी जी राम को लाए है मोदी जी राम को लाए हैं बहुत अच्छी बात है एक इंसान इतना पावरफुल है भगवान को ला सकते बहुत अच्छी बात है लेकिन देश ये जानना चाहते जिसका इतना पावर है भगवान को लाते वो छोटा सा इंसान नीरव मोदी को नहीं ला सकते छोटा सा इंसान लेहुल ची को ना ला सकते छोटा सा इंसान विजय माल्या को ना ला सकते छोटा सा काम जो हम लोग का काला धन है वो नहीं ला सकते ये क्वेश्चन है देशवासी का आप वो बोल रहे हो जहाँ पे राम मंदिर है वहाँ पे राम जी का राम जी राम जी करे वो तो बहुत अच्छी बात है हर जगह पे राम जी ये भी अलग बात है राम जी का ज्यादा फोटो है की मोदी जी का ज्यादा फोटो है